3. Hello and welcome to my YouTube channel. Today we are going to review about the HP laptop, that is the 2-in-1 HP x360 i3 version of the laptop. So we'll unbox and review the same. So आइए चलिए हम रिव्यू स्टार्ट करते हैं। अनबॉक्सिंग हमने ये अमेज़ॉन से ऑर्डर किया था ऑफर में दिवाली के। This is the HP x360 convertible. This is a convertible laptop 2-in-1. So we'll unbox this one. Let's go. So ये अमेज़ॉन का बॉक्स है, अमेज़ॉन वालों ने इसे कवर किया। फिर ये HP का है, अमेज़ॉन का ये बॉक्स। इसके अंदर हमारा HP का लैपटॉप। इसके अंदर माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से ऑफिस फुल एंड स्टूडेंट आएगा। ये इंटेल का i3 प्रोसेसर है इसके अंदर, और ये x360 HP का पवेलियन है। इसमें 2-3 सीरीज आते हैं, जैसे कि स्पेक्टर और एनवी भी आता है, और इसके बाद ये वाला जो है पवेलियन है x360। इसमें प्रोसेसर्स का वर्जन लेंगे तो i3 वर्जन है, i5 है, i7 है। वर्कलोड के हिसाब से आप ले सकते हैं। तो हमने i3 वर्जन लिया है जो कि बेस है। इसका MRP देख लेते हैं हम पहले। तो देखिए इसका MRP है 70,000 के करीब। हमको ये ऑफर में पड़ गया है 52,000 में। ये बेस वर्जन है i3 का। i7 वाला ज़्यादा है, और i9 भी मिलेगा आपको इसमें। तो बॉक्स में देखिए क्या क्या पता है। ये कवर है, ये लैपटॉप है, इसके साथ एक चार्जर, ये मैनुअल। पेन इसके साथ नहीं आएगा, ये i3 वर्जन है। पेन स्पेक्टर और एनवी वालों में आएगा, वो महंगा वाला है। ये बेस वर्जन है i3 का। इसमें पेन आपको सेपरेटली लेना पड़ेगा, HP का पेन। इसका MRP आपको पड़ेगा 3,200 के करीब। इसको भी हम अनबॉक्स करेंगे। पहले हम लैपटॉप को देख लेते हैं। तो इसके साथ एक चार्जर आया, पहले चार्जर देख लेंगे। चार्जिंग केबल, ये 60 वाट का है चार्जिंग केबल और कन्वर्टर। मैनुअल में देखिए सेटअप इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं अबाउट द लैपटॉप, हाउ टू ऑन, हाउ टू गो विद द स्टार्टिंग प्रोसीजर। कुछ सेटअप करना वगैरह पड़ेगा आपको। तो स्टार्ट करने के लिए आपको पहले यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि आपको AC में बैटरी लगाना पड़ेगा। So let us see the laptop. पैकिंग की गई है HP का लैपटॉप। तो ये है HP का पवेलियन सीरीज का x360 i3 वर्जन। इसमें i3 का इंटेल कोर प्रोसेसर है। पीछे आपको फैनिंग दिया गया है। ये हिंजेस हैं, 360 रोटेट होता है हिंजेस। ये है आपका पावर बटन, हेडफोन जैक, USB केबल। ये फैन है कूलिंग के लिए। यहाँ पे SD कार्ड इंसर्शन है, C पोर्ट है, USB है, और HDMI पोर्ट है, और ये चार्जिंग का पोर्ट है। Open the HP laptop. आप इसमें देख सकते हैं i3 का इंटेल कोर प्रोसेसर है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इनबिल्ड है, विंडोज 10 इनबिल्ड है, फिंगरप्रिंट स्कैनर, कीबोर्ड, D&O के स्पीकर्स है।
स्क्रीन टच है, 360 रोटेट हो जाएगा। टेंट मोड, जिसको हम टैबलेट मोड में भी कर सकते हैं। टैबलेट मोड में क्या होगा, कीबोर्ड जो है ऑफ हो जाएंगे और ये आपको एक यहाँ पे ऑप्शन दिखाएगा कि टैबलेट मोड में कन्वर्ट करने के लिए, फिर आप इसको टैबलेट मोड में कन्वर्ट करें। 360 Convertible Pavilion Laptop। बहुत जल्दी ऑन हो जाता है ये 1-2 सेकेंड में। और बटन दबाना है, ये बैकलाइट कीबोर्ड लाइटिंग है। तो आप पहली बार इसे ऑन करेंगे तो सेटअप आपको करना पड़ेगा। Windows 10 इसमें इनबिल्ट आएगा आपको। स्क्रीन टच लैपटॉप है। 8 GB रैम है इसका और 512 GB रोम। इसमें ग्राफिक कार्ड वगैरह भी है। Windows 10 देखिए HP Pavilion x360 कन्वर्टेबल है। इसमें इंटेल का कोर i3 वाला प्रोसेसर है, CPU, रैम इज 8 GB एज टोल्ड। सिस्टम टाइप है 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है, x64 बेस्ड का प्रोसेसर है। पेन टच वाला सपोर्ट है। हम पेन का अनबॉक्सिंग करेंगे। पेन इसके साथ नहीं आएगा, सेपरेटली आपको परचेज करना पड़ेगा। Windows 10 होम सिंगल इंस्टॉल्ड है, प्री इंस्टॉल। HP मैन्युफैक्चरर, HP का लैपटॉप। बैटरी पावर भी इसका अच्छा है। यूसेज के बाद हम रिव्यू करके आपको आगे वाले वीडियो भी बनाएंगे, उसमें हम बात करेंगे इसके यूसेज और रिव्यू के बारे में। थैंक यू।